الحمد لله والصلاة والسلام على نبيه أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي میرے نہایت ہی واجب الاحترام سامعین کرام، اب ہم سورہ منافقون جو ہے اس کے پہلے رکوع کے معنی جو ہے وہ کرتے ہیں. انشاءاللہ وقت جیسے گزرے گا اس کو ہم اور زیادہ جو ہے وہ میں کوشش کروں گا افعال میں بھی فعل ماضی، فعل مضارع یعنی حال اور استقبال کو علیحدہ کروں، حروف کو بھی جو ہے سیپریٹ کر کے ان کے میں جو ہے میننگ لکھوں، تاکہ پہلے جو ہے جیسے کالم میں لکھے ہوں اور اس کے ساتھ انگلش کے بھی ہوں تو تھوڑا پہلے پڑھ لے انسان تو ایزی ہو جاتا ہے، پھر جب قرآن پاک پہ جاتا ہے تو اس کو آسانی ہوتی ہے، تھوڑا سا معنی پہلے یاد کر لے، کیونکہ بہت ضروری ہے قرآن کو سمجھنا اور اس پہ عمل کرنا. سمجھیں گے تو عمل ہوگا. تو اب ہم جو اس کی طرف آتے ہیں، سورہ منافقون جو ہے اس کے افعال ہیں، اور انشاءاللہ آگے پھر میں کوشش کروں گا ایک کالم بنا لوں کہ ان کا مادہ کیا ہے. اگر آپ ایک دفعہ مادہ آپ کو پتہ چل جائے تو یہ بہت آسان ہو جاتا ہے. انشاءاللہ وقت کے ساتھ ساتھ جو اس میں کوشش کریں گے بہتری لائیں، اور اب کوشش میری ہوگی کہ آپ دو رکوع کیا کریں کہ وقت پہ جو ہے سال کے اندر ہمارا جو ہے وہ قرآن کا یہ جو ایک دور ہے ترجمہ و تفسیر کا یہ مکمل ہو سکے. اس میں بہت زیادہ تفصیل میں میں نہیں جاتا، اگر تفصیل میں جائیں تو وہ تو ایک سال میں مکمل کرنا مشکل ہو جاتا ہے. بس کوشش یہ ہوتی ہے کہ اس کے میننگ اور اس سے جو ایک معانی سمجھ آ رہے ہیں، جو ایک مسئلہ سمجھ آ رہا ہے جس پہ ہمیں عمل کرنا چاہیے، اس کے اعتبار سے جو ہم اس کو کچھ سیاق و سباق دیکھ کے اور احادیث کی روشنی میں اس کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. اور کوشش یہ ہوتی ہے کہ آپ اتنا سمجھ لیں کہ جب قرآن پاک پڑھیں تو معانی جو ہے آپ کے مائنڈ میں جو ہے وہ کیا آتے رہیں کہ یہ کیا معانی. اور جب بار بار ریپیٹ ہوتے ہیں آپ کے جا آ بھی ورڈ آئے گا، یہ اتنی دفعہ ریپیٹ ہو چکا ہے کہ جو میرے ساتھ رہے گا انشاءاللہ اس کو جو ہے وہ چیزیں جب قرآن پاک ہاتھ سے زیادہ ہوگا تو خود ہی یہ چیزیں یاد ہو جائیں گی. اچھا، جا آتا ہے وہ، ہی کمز، کالو کہا اس نے یا کہا انہوں نے، اب یہ کیا جمع کے لیے آتا ہے، دے سے، نشہدو گواہی دیتے ہیں. اب اس میں جو نون ہوتا ہے اس کا کیا مطلب ہے، ہم گواہی دیتے ہیں، ہم وہی ٹیسٹیفائی، یا علم جانتا ہے وہ، ہی نوز. اچھا اس کے بعد ہے یشہدو گواہی دیتا ہے وہ. اب دیکھیں دونوں میں نے ترجمے کیے، اس میں آپ کو فرق نظر آئے گا، نشہدو اور یشہدو. اب اس کو میں چھوڑ بھی سکتا تھا کیونکہ ایک ہی لفظ دو دفعہ آ رہا ہے، لیکن اس میں نشہدو میں آگے دیکھیں ہم ہے اور یہاں یشہدو میں وہ ہے. یہ تھوڑی سی چیزیں آپ نے خیال رکھنی ہے کہ نشہدو گواہی دیتے ہیں ہم. اب ترجمہ جب آپ پڑھیں گے تو آپ کے لیے آسانی ہوگی، یشہدو گواہی دیتا ہے وہ. اچھا اس کے بعد آتا ہے اتخذو ٹھہرا لیا، بنا لیا انہوں نے، دے ٹیک، سدو روکا انہوں نے. اب یہ ماضی کے لیے، دونوں ماضی کے لیے، ٹھہرا لیا، بنا لیا، روکا، دے ٹرن اوے، سا آ بہت ہی برا، سا آ بہت ہی برا، یہ جہاں بھی آتا ہے بہت ہی برا ہے وہ. اٹ واز ایون، کانو تھے وہ سب، دے یوز ٹو، یا ملون کام کرتے تھے، عمل کرتے تھے وہ سب، دے ڈو، آمنو ایمان لائے. اب یہ بہت دفعہ آ چکا، ایمان لائے وہ سب، دے بلیو، کفرو کافر ہوئے وہ سب، دے ڈس بلیو، تو بھی آ مور کر دی گئی، ور سیلڈ، لا یفقہون نہیں سمجھتے وہ سب، دے ڈو ناٹ انڈرسٹینڈ، رائتا دیکھا اس نے، دو دیکھا تو نے، اب اس میں آخر میں جو تا ہے وہ کیا ہے، تو نے، یو سی، تو جب بھلے معلوم ہو، اچھے لگیں، تعجب سے ہے نا، تعجب ہوتا ہے جس پہ، اسے کہتے ہیں یہ کیا، تو جب بھلا معلوم ہو وہ. اب اس میں یہ تا آئی ہے لیکن یہ تا جو ہے وہ کیا ہے، کتاب کے لیے نہیں ہے، یہاں وہ آئے گا، دیر فارم پلیزز، یقولو کہتے ہیں وہ سب، اوپر کیا تھا، کولو یقولو، دے سپیک، تسمع
सुनते हो तुम, यू लिसन, या सबून, समझते हैं वो सब, गुमान करते हैं वो सब, समझते हैं वो सब, इहदर, बचते रहो तुम, बी वेयर, बचते रहो, या अमर का सीधा है, बचते रहो तुम, कातला, मारे वो, यानी मारे वो, जैसे कातला में डिस्ट्रॉय, खत्म कर दे, यूफाकूल, ओंदे जाते हैं, यानी किसी चीज पे जो है बिल्कुल सर के बल चले जाना, ओंदे होके पड़ जाना उसे कहते हैं, दे आर डिलूडेड, कीला, कहा जाए, इट इज सेड, कहा लो, आओ तुम सब, कम, यस तक फिर, माफी चाहे वो, अब आगे आएगा इस तक फिर, माफी चाहे वो, यस तक फिर, अस तक फिर, मुतकल्लिम के लिए, ही विल आस्क फॉरगिवनेस, लव वाउ, अब इसका मादा लाम वाउ और या है, घुमाते हैं वो सब, दे टर्न असाइड, घुमा लेना, सर को घुमा लेना, इसके लिए इस्तेमाल होता है, या सुदून, मुंह फेर लेते हैं वो सब, टर्निंग अवे, अस्तगफरता, माफी चाहिए तूने, अब देखिए ये भी ऊपर भी मादा क्या था, इसी से आया था, यस्तगफिर, इस्तिगफार से था, और ये क्या, अस्तगफरता, माफी चाहिए तूने, यू आस्क फॉरगिवनेस, लम तस्तगफिर, देखिए वही है, माफी, माफी ना चाहिए तूने, लम आ गया तो इसने नफी कर दिया, नहीं यगफिर, अब ये भी वही मादा है, वाइन फावरा, हरगिज ना बख्शेगा वो, हरगिज, ये लम लम जब आ जाए तो हरगिज और मुस्तकबिल में कर देता, हरगिज ना बख्शेगा वो, ही विल नेवर फॉरगिव, ला यहदी, राह नहीं देता वो, ही डज नॉट गाइड, हिदायत से है, हिदायत नहीं देता, राह नहीं देता, रास्ता नहीं दिखाता, यकूलून, कहते हैं वो सब, दे से, ला तुम फिकू, खर्च ना करो तुम सब, डू नॉट स्पेंड, यन फद्दू, परेशान हो जाएं, दे डिसबैंड, ला यफकहून, समझते नहीं वो सब, दे डू नॉट अंडरस्टैंड, रजाना, फिर कर गए लौटना, यानी लौट गए, रजाना हम लौट गए, वी रिटर्न, युखरी जन्ना, जरूर निकाल देगा वो, will surely expel, la ya alamun, नहीं जानते वो सब, they do not know, ये थे हमारे पास अफाल, अब आसमान में आए, ईमान, देखिए ईमान यमीन की जमा है, कसम आता है, ईमान, ईमान लाना होता है, ईमान जब आए तो कसम के लिए आता है, ईमान जमा है, कसमें, इसका वाहिद यमीन आता है, जुन्नतन, दाल, जैसे रोजे के लिए आता है, कुलूब, दिल, दिल की जो है वो जमा है, दिलों, अजसाम, जिस्मों के लिए आता है, खुशुबुन, कड़ियां नहीं होती जो छत पे रख के जो है छत को जो है वो बांधा जाता है, छत पे पहले जमाने में, आप तो ये लेंटर होता है तो उस वक्त दरमियान में जो एक रखते थे तो जो तना काट लेते हैं, दरख्त से जिसको काट लेते हैं उसे कड़ी कहते हैं और खुशब कहते हैं, पीस ऑफ वुड कह रहे, पीसेज ऑफ वुड, मुसन्नदा, टकाई हुई, प्रोपेल्ड अप, टिकाई हुई क्या है, जैसे आप कोई लकड़ी और दीवार के साथ ऐसे खड़ा कर दें, जैसे सीढ़ी खड़ी करते हैं ना ऐसे लगा दें, उसे कहते हैं मुसन्नदा, टिकाई हुई, यानी वो ऐसी लकड़ियां वो ना छत पे लगी हुई है ना दरख्त के साथ है बल्कि ऐसे ही बाहर पड़ी हुई है और दीवार के साथ जो उनको खड़ा कर दिया, सही हाँ, बुलंद आवाज, इससे आगे आएगा ये मुहावरातन इस्तेमाल होता है, खुशुबुन, मुसन्नदातुन, यानी वो ऐसे हैं वो किसी काम के नहीं है, दरख्त के साथ हूँ फिर भी काम के हैं, छत में भी हो काम के हैं, ऐसे पड़े हुए हैं तो इसका मतलब है जो किसी काम के नहीं है, सही हातिन, बुलंद आवाज, शौट, कुल्ला, हर, तमाम के लिए भी कुल इस्तेमाल होता है, हर के लिए भी होता है, अदुव्वु, दुश्मन, एनिमी, अन्ना, कहा, हाउ, रूस, सर के लिए आता है, सर की जमा है रूस, हेड्स, मुस्तकबिरून, गुरूर करने वाले, एरोगेंट, सवा उन, एक सा, बराबर, सेम, अल्फासिकीन, फासिकीन के लिए आता है, डिसओबीडियंट पीपल्स के लिए आता है, खजाइन, खजाने, ट्रेजर, अल अज़्ज़ु, इज्जत वाले, बड़ी इज्जत वाला, अल अज़ल्ला, निहायत जिल्लत वाला, इसमें क्या है, इज्जत के साथ बड़ी इज्जत, यानी ज्यादा, द मोर ऑनरेबल,
और अजल्लु निहायत जिल्लत वाला, द मोर हम्बल, जिसके लिए इस्तेमाल होता है। तो आप देखते हैं हम इसके सूरह मुनाफिकून जो है इसकी तरफ आते हैं। पहले तो ये जो है इसके मज़ामीन हम देखते हैं कि एक तो ये है कि सूरत का मरकजी मजमून ये है कि इसमें इस्लाम के बुनियादी अकायद बयान किए गए हैं और नाप तोल में कमी करने वालों की मजम्मत फरमाई गई है। क्या मज़ामीन क्या है? सूरत की इब्तदा में नाप तोल में कमी करने वाले के बारे में अच्छा, इसके बाद जो है खास इसका जो मजमून है वो क्या है इसमें कि जो मुनाफिकीन है और मुनाफिकीन के जो काम थे उस वक्त और वो जो करते थे वो सारा जो है यहाँ बयान किया गया और उनके निफाक को जाहिर किया गया और उनके बारे में बताया गया है कि मुनाफिक झूठ बोलते और झूठी कस्में खाते हैं। इस सूरत की इब्तदा में बताया कि मुनाफिक अपने दिली अकीदे में जरूर झूठे हैं और अपनी जान बचाने की उन्होंने अपनी कस्मों को ढाल बना लिया और जुबान से ईमान लाने और दिल से कुफर करने की वजह से अल्लाह ताला ने उनके दिलों पर मोर लगा दिया जिसकी वजह से वो ईमान की हकीकत को समझ नहीं सकते। दूसरा क्या है, मुसलमानों को बताया गया कि मुनाफिक लोग तुम्हारे दुश्मन है लिहाजा इनसे बचते रहो। तीसरा ये बताया गया कि मुनाफिकून का ये गुमान बातिल है तो मदीना मुनव्वरा पहुंचकर मुसलमान और उनके आका मौला मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मदीना मुनव्वरा से निकाल देंगे। इस सूरह के आखिर में मुसलमानों को तरगीब दी गई तो अल्लाह ताला की इताअत और उसकी इबादत करने में मसरूफ रहें, अंदरूनी और बैरूनी दुश्मन से मुकाबले के लिए अल्लाह ताला की राह में माल खर्च करें और इसमें देर न करें क्योंकि मौत का वक्त किसी को मालूम नहीं है। इस तरह जो इन मजामीन को यहाँ एड्रेस किया गया। आप सूरह की तरफ आते हैं, शायद टाइम खत्म हो गया तो दोबारा ज्वाइन कर लेना 40 मिनट के बाद। सूरतुल मुनाफिकून मदनी सूरत है। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। इदा जब आए या हाजिर होते हैं का आपके पास अल मुनाफिकून मुनाफिक, जब मुनाफिक आपके पास हाजिर होते हैं। अब इजाज है, इसने शर्त का माना भी पैदा किया और थोड़ा इसे मुस्तकजा माजी है तो उसको मुस्तकबिल में ले गया। तो कालू वो कहते हैं, नशहदू हम गवाही देते हैं, इन नका बेशक आप रसूलुल्लाह अल्लाह के रसूल हैं। ये आके मुनाफिकीन ने कहा इन नका लरसूलुल्लाह कि हम ये गवाही देते हैं कि आप अल्लाह के रसूल हैं। लेकिन अल्लाह ताला क्या फरमा रहा है, वल्लाहु यालम, अल्लाह ताला जानता है, इन्नका बेशक आप ला रसूलुहु उसके रसूल हैं। वल्लाह अल्लाह ताला यशहदू ये गवाही देता है, अल्लाह गवाही देता है कि इन्नल मुनाफिकीन लकाज़िबून कि ये मुनाफिक क्या झूठे हैं। यानी ऊपर वो कहते थे कि हम गवाही देते हैं कि आप अल्लाह के रसूल हैं, तो यहाँ अल्लाह ताला ने फरमा दिया ये इस गवाही देने में झूठे हैं, इनकी ये गवाही जो दुरुस्त नहीं है, ये झूठे हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि इनके दिल में कुछ और है। मुनाफिक कहते ही उसी को है जो जुबान से इजहार करे और दिल में जो ईमान ना हो। इसीलिए आजकल हम किसी को मुनाफिक नहीं कह सकते क्योंकि दिल का पता या तो अल्लाह ताला को है या अल्लाह के बताने से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो है इसका पता है। अल्लाह तबारक व तआला ने उस वक्त मुनाफिकीन का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बता दिया। तो इत्तखाज़ू बनाते हैं वो, अब देखिए वर्ड मीनिंग में किया था, इत्तखाज़ू बना लेते हैं वो, कर लेते हैं वो किसको, ऐमाना ऐमान कस्में हम अपनी कस्मों को वो कर लेते हैं बना लेते हैं। क्या बनाते हैं उसको, जुन्नतन ढाल, उसको ढाल बना लेते हैं। किस चीज के लिए ढाल बना लेते हैं कि इन पर जो है वो मुसलमानों से या माल गनीमत मिल जाए जब कोई माल आ जाए या जो है मुसलमानों की जो है वो सख्ती से क्या ये बच सकें, इसलिए अपनी कस्मों को जो है ढाल बना देते हैं ताकि उसके जरिए कत्ल और कैद किए जाने से महफूज रहें। ये जुबान से तो कस्में खाते हैं लेकिन इनका अमल ये है कि लोगों को तरह तरह के वसवसे और शुबे डालकर
सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने और अल्लाह ताला की राह में जिहाद करने से रोकते हैं, बेशक वो बहुत ही बुरे काम करते हैं कि निफाक से आपकी बारगाह में आते हैं, धोखा देने के लिए ईमान का इजहार करते हैं, लोगों को अल्लाह ताला की राह से रोकते और ईमान के मुकाबले में कुफर को इख्तियार करते हैं। तो इत्तखज़ू अयमानहुम, बना लेते हैं ये अपनी कस्मों को जो नतन डाल दरमियान में, कि इन कस्मों की वजह से जो है वो क्या बच जाए। फसद्दू अन सबीलिल्लाह, और अल्लाह के रास्ते से रोकते हैं वो अल्लाह के रास्ते से, मुसलमानों को तरह तरह के वसवसे डाल के अल्लाह के रास्ते से रोका। इन्ना बेशक हूं वो साआ, बहुत बुरा है। क्या चीज बुरी है? मा कानु यामलून, जो वो अमल करते हैं। मा जो, कानु यामलून, जो अमल करते रहे, यानी वो सारे अमल जो करते हैं वो बहुत बुरे हैं। जालिका, ये क्यों है? कि भी अन्ना हूं भी साथ अन्ना, बेशक हूं आमनु, ईमान लाए। पहले वो ईमान लाए, थुम्मा कफर हूं, फिर उन्होंने कुफर कर लिया। ईमान लाए और ईमान लाने के बाद आमनु, ईमान लाए, थुम्मा फिर कफर हूं, काफिर हो गए। इस किसकी वजह से? निफाक की वजह से, मुनाफकत की वजह से। पर तू भी आ, बस मोर कर दिया, अला कुलूबिन, उनके दिलों पर मोहर लगा दी गई। अब ये मजूर का सीधा, इसका फाइल नहीं बताया, और फाइल कौन है? अल्लाह ताला की जात। अल्लाह ताला ने मोहर लगाई, यानी उनके दिलों पर मोहर लगा दी गई। फहुम ला यफकहून, तो अब वो समझते नहीं है, अब उनमें कोई समझ की सलाहियत ही खत्म कर दी गई। कहने का ये मतलब है कि अब वो जो है वो अपने इस निफाक की वजह से, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बुग्ज की वजह से, मुसलसल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बजायर वो धोखा देने की जो कोशिश करते रहे हैं, अल्लाह तबारक व तआला ने उनके इस अमल की वजह से इतनी नाराजगी का इजहार किया कि उनकी सलाहियत समझने की खत्म कर दी। और वो क्या सलाहियत होती है? दुनिया की समझ में तो बहुत अच्छे थे, सलाहियत क्या थी? कि उखरवी फायदे के लिए वो सोच नहीं सकते। ये रास्ता उनका क्या है? अब बंद हो गया है। वाइदार आई था उन, और जब देखे तू उन्हें, जब तू उन्हें देखे, देखे बहुत एक नाजुक सी सिफत बयान हो रही है कि बाद लोग आजकल भी देखने में बहुत अच्छे लगते हैं, बड़े दीनदार हैं, बड़े आपका फायदा चाह रहे हैं, लेकिन ये क्या है, जिस्म में, बनावट में, बोलने में, लेकिन अंदर से उनके बड़े निफाक होता है। और याद रखें कि ऐसे ही लोग जो है ज्यादा धोखा देते हैं, जो अच्छे बन के आपके पास आते हैं उनको पहले आजमा ले बहुत सी बातों में, तो जो धोखा देता है वो अच्छा बन के देता है। तो अब देखिए यहाँ क्या बताया जा रहा है, वाइजार आई था, कुरान पढ़े तो कैसी कैसी बातें वाजे होती हैं। वाइजार आई था, जब देखे तू हम उन्हें, यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह तबारक व तआला कह रहे हैं कि क्या है, जब तुम उन्हें देखते तो जीबू, बड़े अच्छे लगते हैं, बने लगते हैं। अज साम हूं उनके जिसम, यानी जिसम ऐसे है, बनावट ऐसी है, खाना पीना चेहरा, और वो ऐसे लगता है कि जिस्म उनके बहुत अच्छे हैं। वही यकूलो, और जब वो बात करते हैं, तस्माऊ, सुनता है तू ली कौली हिम, यानी ऐसी बना के बात करते हैं कि ऐसे लगता है गौर से जो है इंसान उसको सुने, और तुम जो होंगे गौर से जो वो सुनते हो। यानी अब्दुल्ला बिन उबई एक सेहतमंद, खूबरू और खुश बयान आदमी था, और उसके साथ वाले मुनाफिकीन करीब करीब वैसे ही थे। जब ये लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस शरीफ में हाजिर होते तो खूब बातें बनाते जो सुनने वाले को अच्छी मालूम होती थी। चुनांचे इस आयत में मुसलमानों को उनकी हकीकत बताई गई कि मुसलमानों, जब तुम मुनाफिकीन जैसे अब्दुल्ला बिन उबई वगैरह को देखते हो तो उसके जिस्म तुम्हें अच्छे लगते हैं, और अगर वो बात करें तो तुम उनकी बात गौर से सुनोगे, हालांकि हकीकत में वो ऐसे नहीं है। वो कैसे है? अब आगे मिसाल दी जा रही है, कअन्नहुम खुशबुम मुसन्नदातुन, गोया के वो क्या खुशब है। खुशब क्या बताया? कड़ियां है, कटे हुए तने हैं लकड़ी के, मुसन्नदातुन, जिनको क्या है टेक लगा दी गई, दीवार के सहारे जिनको खड़ा कर दिया गया। या सबूना कुल्ल सैहतिन अलैहिम, गुमान करते हैं वो, सोचते हैं वो हर आवाज को, सही है बुलंद आवाज, जो भी बुलंद आवाज आए, अलैहिम के ये उन पर है। यानी उनके नफाक की ये हालत थी कि
कोई भी बात जब बुला लो तो समझते हैं हमारे बारे में क्या कोई आयत नाजिल हो गई है, हमारा जो है वो दिल की बात का इजहार हो गया, इसलिए वो हर वक्त डरे रहते थे। तो यह सबूना वो हर बुलंद होने वाली आवाज को अपने खिलाफ ही समझ लेते हैं। जब जिसके दिल में चोर हो ना, जरा सा भी कोई पौंस की आवाज भी है, वो समझता मेरे पीछे कोई आ रहा है। तो इसमें ये इजहार किया गया तो हर बुलंद आवाज को या सबूना गुमान करते हैं, कुल्ला सैयत, हर बुलंद आवाज को अलीम अपने ऊपर समझते हैं ये हमारे बारे में कोई बात हो रही है। हुम अदुव्वु, और फरमा दिया कि वही दुश्मन है। फहज़र, पस बचो तुम हम उनसे, उनसे बच जाओ। कातलाहुमुल्लाहु, मारे उन्हें अल्लाह ताला, अल्लाह ताला उन्हें मारेगा। अन्ना युफकून, ये कहां ओंधे जाते हैं, यानी ओंधे अपनी तबाही की तरफ जा रहे हैं और ओंधे हो रहे हैं, और ये खुद ही जो है इसमें क्या है, गिर पड़ेंगे। जब कहा जाता उनसे आओ तो लकुम, कि मफरत मांगे लकुम तुम्हारे लिए रसूल अल्लाह का रसूल, तो वे कहते कि तुम ये ऐसे अमाल कर रहे हो, इन अमाल को छोड़ो और रसूल अल्लाह की बारगाह में हाजिर हो, वो अल्लाह से तुम्हारी जो मफरत तलब करें। तो क्या होता है, लबू रऊसा हूं, लबू बताया था क्या, हिलाते हैं घुमाते हैं वो, रऊसा हूं अपने सरों को, सरों को घुमाते हैं जैसे उस बात को जो है वो इनकार कर रहे हैं। पराईता, और देखता है तो उन्हें यसुदून, वो क्या करते हैं, मुंह फेर लेते हैं। वाहुम मुस्तकबिरून, और वो तकब्बुर करते हैं, यानी वो ये कहते थे कि अगर अल्लाह ताला ने हमें माफ करना है तो डायरेक्ट माफ करे। यहां देखें बहुत बड़ा एक नुकता समझ आया कि इस बात का वो कहते थे कि माफी हम अल्लाह से मांगते हैं, लेकिन वो रसूलुल्लाह की बारगाह में नहीं हाजिर होते थे, रसूलुल्लाह के जरिए माफी मांगना जो है वो उससे जो है वो हिचकिचाहट करते थे। इसलिए जो है फरमाया कि जब उनसे ये कहा जाता है कि तुम आओ कहा आओ तुम, और तुम्हारे लिए रसूलुल्लाह मफरत करें, उनसे अर्ज करो रसूलुल्लाह की बारगाह में वो मफरत करें, तो वो क्या करते थे, अपने सरों को जो है वो हिलाते थे, घुमा लेते थे, और जो है वो तकब्बुर करते हुए चले जाते थे। फिर आखिर में फरमाया सवार अलैहिम, यानी ये इस नतीजे तक पहुंच चुके हैं कि जब आपकी बारगाह का भी इन्हें ख्याल नहीं रहा, तो अल्लाह ताला फरमाता है सवान अलैहिम, अब बराबर है कि अस्तगफरता लहुम, कि मगफरत तलब करो तुम उनके लिए, अम लम यस्तगफिर, या मगफरत ना तलब करो, नहीं यग़फिरुल्लाहु लहुम, हरगिज नहीं, लम क्या आता है, हरगिज नहीं माफ करेगा कौन, अल्लाह ताला अलैहिम, उन्हें उनकी मगफरत अल्लाह ताला नहीं करेगा। ये उनकी ये हालत थी कि उन्होंने बारगाह रिसालत जो है उसको क्या है, उसका एतराब नहीं किया। इन अल्लाह, बेशक अल्लाह ताला, ला यहदी, नहीं हिदायत देता, अल कौम अल फासिकीन, फासिक कौम को, ना फरमान कौम को अल्लाह ताला कभी जो है वो हिदायत नहीं देता। हुमुल्लज़ीन यकूलूना, ये वो लोग हैं जो यकूलूना कहते हैं, ला तुनफिकू, ना खर्च करो तुम, अला मन इंदा रसूलिल्लाह, जो रसूलुल्लाह के पास है, यानी जो रसूलुल्लाह के पास यानी मुहाजरीन आए हैं, तो ये उसका अंसार उन लोगों को कहते थे कि इन पर खर्च ना करो, जब इनको कुछ नहीं मिलेगा तो ये खुद ही दीन छोड़ देंगे, और जब भूखे रहेंगे या माल नहीं मिलेगा, उनको भी ये मना करते थे कि मुहाजरीन जो है उन पे, और वो मुसलमान जो रसूलुल्लाह के करीब है और माली एतबार से जो है वो क्या अच्छे नहीं, उन पे खर्च ना करो, हत्ता यनफदू, यहां तक कि वो खुद इधर उधर हो जाएंगे, चले जाएंगे। वलिल्लाह, और अल्लाह ही के लिए है, खजाइनु समावाति वल अर्द, खजाने आसमान और जमीन के, वलाकिन्नल मुनाफिकीना, लेकिन ये मुनाफिक, ला यफकहून, नहीं समझते, इन्हें इस बात की समझ जो वो नहीं है। यकूलूना, कहते हैं वो, लाइन रजाना, अगर हम लौटे, इलल मदीना, थी मदीना की तरफ। और वाकया ये है, मुख्तसर में आपको बताऊं, टाइम भी कम है, कि एक गजवे के लिए गए और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वापस आ रहे थे, तो रास्ते में जो है वो अब्दुल्ला बिन उबई ने कुछ ऐसी बातें की कि एक सहाबी ने सुन ली, और उसकी वजह से जो है वो क्या है, और मामला जो है वो क्या है, यहां तक पहुंचा कि हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह उन्होंने इजाजत तलब की कि वो जाके अब्दुल्ला बिन उबई जो है उसका सर कलम कर दें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया कि लोग सुनेंगे, बजाय तो ये हमारे साथ हैं, वो कहेंगे अपने ही साथियों को जो है वो ये कत्ल कर रहे हैं, और इस तरह का मामला जो है वो कर रहे हैं।
इस उस वक्त ये आए जिन्होंने कहा कि जब हम मदीना जाएंगे तो नाउज बिल्ला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुसलमानों के, इन्होंने कहा कि ये जलील लोग हैं तो इनको जो हम मदीना से निकाल देंगे। अब ये आया मुबारक उस मौके पर नाजिल हुई कि यकूलूना, वो कहते हैं लाइन रजाना, अलबत्ता अगर हम लौटे इलर मदीना, मदीना की तरफ ना युखरिजन्ना, अलबत्ता जरूर जरूर जो है वो निकाल देंगे, अल आज़ु मिन अल अज़ल्ला, इज्जत वाले ज्यादा जो है वो जिल्लत वालों को निकाल देंगे। अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहे नहीं ऐसा नहीं है, वलिल्लाहिल इज्जत, और इज्जत अल्लाह के लिए है और सिर्फ अपने नाम तक अल्लाह तआला ने नहीं रखी, वली रसूल ही और उसके रसूल की है, वलिल मोमिनीन और ईमान वालों के लिए है। इज्जत जो है इज्जत के काबिल जो है वो है ही नहीं, इज्जत के काबिल कौन है, वो अल्लाह है, उसका रसूल है, ईमान वाले हैं और ये लोग हैं उनको जो अल्लाह ताला ने फिर जलील किया। लाकिन्नल मुनाफिकीन, लेकिन मुनाफिकीन ला यालमून, वो इस चीज को नहीं जानते और वो इसका इल्म नहीं रखते। तो यहां जो इस आया मुबारका में यानी मुनाफिक कहते हैं अगर हम इस गजवे से फारिग होने के बाद मदीने की तरफ लौट कर गए तो जरूर जो बड़ी इज्जत वाला है वो इसमें से निहायत जिल्लत वाले को निकाल देगा। मुनाफिकीन ने अपने आप को इज्जत वाला कहा और मुसलमानों को जिल्लत वाला, तो अल्लाह ताला उनका रद्द करते हुए इरशाद फरमाता है इज्जत तो अल्लाह और उसके रसूल और मुसलमानों ही के लिए, मगर मुनाफिकीन को मालूम नहीं है। अब इसमें जो है इस आया मुबारका में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है, जैसे अब्दुल्ला बिन उबई ने ये कहा था कि हम वापस जाके ये मामला करेंगे, तो अल्लाह ताला ने उन्हें ये जुर्रत जो है वो नहीं दी, बल्कि अब्दुल्ला बिन उबई का जो बेटा था उसका नाम भी अब्दुल्ला था और ये बड़े पक्के मुसलमान और सच्चे आशिक रसूल थे। जंग से वापसी के बाद मदीना मुनव्वरा के बाहर तलवार खींच कर खड़े हो गए और बाप से कहने लगे इस वक्त तक मदीने में दाखिल नहीं होने दूंगा जब तक तू इसका इकरार न करे कि तू जलील है और मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज्जत वाले हैं। उसको बड़ा तअज्जुब हुआ क्योंकि ये हमेशा से बाप के साथ नेकी का बर्ताव करने वाले थे, मगर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकाबले में बाप की कोई इज्जत और मोहब्बत दिल में ना रही। आखिर उसने मजबूर होकर इकरार किया कि वल्लाह मैं जलील हूं और मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अजीज और इज्जत वाले हैं। इसके बाद मदीने में दाखिल हुआ। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि जो कुछ सुना जो कुछ पढ़ा इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अमा अलैना इल्लल बलाग।